हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज की वीडियो में हम जानेंगे कुत्ते का इंग्लिश मीनिंग। कुत्ते, इसका इंग्लिश मीनिंग है डॉग्स। आइए इसे उदाहरण से समझते हैं। फर्म कुत्ते के पास जा रही थी। यहाँ पे कुत्ते का इंग्लिश मीनिंग है डॉग्स। द फर्म वॉज गोइंग टू द डॉग्स। आइए एक और उदाहरण से समझते हैं। कुत्ते भौंक रहे हैं। यहाँ पे कुत्ते का इंग्लिश मीनिंग है डॉग्स। डॉग्स आर बार्किंग। तो आज के वीडियो में इतना ही। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माय वीडियो।